आज के वीडियो में बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर डाबर कंपनी द्वारा आने वाली हनीटस हनी बेस आयुर्वेदिक कप सिरप के बारे में। ये दोस्तों बेसिकली कप सिरप होती है जिसका इस्तेमाल आपकी खांसी में, आपको गीली खांसी हो या फिर आपको सूखी खांसी हो, उसमें कर सकते हो। दूसरी बात दोस्तों, अगर आपके यहाँ पर गले में कोई दिक्कत हो रही है ना, डिस्कम्फर्ट हो रहा है, तो उस कंडीशन में आप इसे यूज कर सकते हो। ये बेसिकली दोस्तों शुगर फ्री सिरप होती है जिसमें आपकी तुलसी होती है, मुलेठी होती है, कहते हैं जिसमें प्योर हनी मिला होता है, उस कंडीशन में आती है। दोस्तों आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से नाम से मिल जाएगी डाबर कंपनी की हनीटस कप सिरप।